अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज हमारे पास ये 40 इंच की एलईडी बनने के लिए आई है। इसमें साउंड का मसला है, साउंड नहीं आ रहा है, तो इसको चेक करते हैं। ऑन करें पहले। तो दोस्तों, हमने इसमें वीडियो लगा दी है। साउंड इसकी खोल के देखते हैं। साउंड इसमें बिल्कुल नहीं है। तो चलें अब इसे बैक कवर को खोल के देखते हैं कि क्या मसला है। जी तो दोस्तों, बैक कवर हमने ओपन कर लिया है और अब इसकी आईसी को चेक करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप लोगों से कि वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। शुक्रिया। तो चलते हैं वीडियो की जानिब। दोस्तों, इसमें मेन प्रोसेसर से ऑडियो सिग्नल निकल के और ये जो इसकी दूसरी आईसी है, ये इसकी एम्पलीफायर आईसी होती है। ये सिग्नल को एम्पलीफाई करके ये स्पीकर्स को देती है। तो पहले हमें चेक करना है कि आया यहाँ से मेन प्रोसेसर से सिग्नल आ रहे हैं कि नहीं। तो दोस्तों, उसके लिए मैंने एक छोटी सी डिवाइस बनाई है, घर पे ही मैंने तैयार की थी। तो मैं इसके ज़रिए साउंड चेक करता हूँ कि मेन प्रोसेसर से साउंड आ रहा है कि नहीं। एक ये दोस्तों, ये दोनों साइडों के दो कैपेसिटर हैं। इनमें साउंड के सिग्नल आ रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि मेन आईसी से सिग्नल यहाँ तक आ रहे हैं। अब हम देखते हैं कि इसके सिग्नल स्पीकर वाले टर्मिनल पे आ रहे हैं कि नहीं। दोस्तों, ये स्पीकर वाले टर्मिनल तक नहीं पहुंच रहे, मतलब है कि आईसी में मसला है। तो इस नंबर की आईसी पहले हमें तलाश करनी पड़ेगी। अगर आईसी मिल जाती है तो ठीक है, नहीं तो इसमें फिर मॉड्यूल लगाना पड़ेगा इसमें। तो साउंड मॉड्यूल भी लगा लेंगे तो उससे भी मसला हल हो जाएगा। तो पहले हम कोशिश करते हैं इसकी आईसी मिल जाए। दोस्तों, अब इस आईसी को हम हीट गन की मदद से निकाल लेंगे।
जी तो दोस्तों, दूसरी आईसी हमने इसमें लगा दी है। ये इसकी दूसरी पुरानी आईसी, इसकी जगह हमने ये दूसरी आईसी फिट कर दी है। दोस्तों, ये आईसी के नंबर में थोड़ा सा डिफरेंस है। तो इसकी जब मैंने टीवी स्टार्ट किया तो टीवी ने स्टार्टिंग साउंड दी, लेकिन उसके बाद उसमें चैनल की कोई आवाज़ नहीं आ रही थी। तो मैंने स्टार्ट करते समय इसकी पिन नंबर 1 पे चेक किया तो यहाँ पे 3.3 वोल्ट आ रहा था। तो जब स्टार्ट हो के फिर जब ये इसका मेन्यू आता था तो उस टाइम ये 3.3 वोल्ट गायब हो जाता था। तो मैंने इसकी पिन नंबर 1 और 2 ये आपस में शॉर्ट हैं, आपस में मिली हुई हैं। तो मैंने एक जंपर लिया, ये इसके करीब ही एक पॉइंट है 3.3, ये पॉइंट है 3.3 वोल्ट का। हमने ये जंपर लिया और सीधा इसकी पिन नंबर 1 पे लगा दिया। पिन नंबर 1 पे लगाने से ये 1 और 2 आपस में मिली हुई हैं, तो ये दोनों में 3.3 वोल्ट आ गया। तो ये लगाने के बाद हमारी साउंड अब चैनलों की और हर चीज़ की साउंड बिल्कुल क्लियर आ रही है। दोस्तों, ये इसकी डेटा शीट है जो आईसी हमारी पहले लगी हुई थी। इसमें ये 1 नंबर और ये 2 नंबर पिनें जो हैं, इन पे 3.3 वोल्ट हमने दिया है। पहले आईसी का नंबर ये था और इसकी जगह हमने जो आईसी लगाई है वो ये है। इस आईसी का नंबर TP 3136 है। इस आईसी के भी तकरीबन सारे पॉइंट सेम ही हैं, बस 2-3 पॉइंट्स जो हैं उनमें थोड़ा सा फ़र्क है। लेकिन ये जो पॉइंट थे, इनकी वजह से ये मसला आ रहा था। ये 1 और 2 नंबर पिनें जो हैं, इन पे हमें 3.3 वोल्ट देना पड़ा। तो ये देने के बाद इसकी साउंड बिल्कुल सेट हो गई है। जी तो दोस्तों, बैक कवर को हमने पैक कर लिया है। अब इसे ऑन करके देखते हैं। दोस्तों, कोई वीडियो लगा के चेक करते हैं साउंड कैसी आ रही है। म्यूट करके देखते हैं। तो दोस्तों, साउंड बिल्कुल ओके हो गई है और इसमें कोई नॉइज़ नहीं है। तो दोस्तों, अगली वीडियो तक के लिए फिर हम इजाज़त चाहेंगे आपसे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।